व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप सब। तो थंबनेल में आपने देख लिया होगा आज की वीडियो का टॉपिक क्या है। तो वही टॉपिक है कि हम फिंगर ट्रिक्स आज सीखने वाले हैं। फिंगर ट्रिक्स क्या होती हैं, ये हम किस तरह फिंगर ट्रिक्स अप्लाई कर सकते हैं अपने क्यूब पे। तो फिंगर ट्रिक्स, उसके बाद मैं आपको लेयर स्कीम सिखाऊंगा कि लेयर्स कौन कौन सी, किस लेयर को क्या कहते हैं, इसको क्या कहते हैं, इसको क्या कहते हैं, इसको या फिर नीचे वाली को। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो सबसे पहले तो इन क्यूब्स को हम साइड पे कर देते हैं, ठीक है। ये क्यूब पीछे चले गए। अब आते हैं अपनी लेयर स्कीम की तरफ। सबसे पहले हम लेयर देखते हैं कौन सी होती है। तो एक मेरे पास एल्गोरिथम है, क्यूबिना क्यूबिना क्यूब, लेकिन हम ये अप्लाई नहीं करेंगे। सिर्फ मैं आपको लेयर्स सिखाऊंगा कि लेयर्स कैसे हम अप्लाई करते हैं, ठीक है। तो ये देखो यू प्राइम, ठीक है यार। इसको मैं कहता हूँ आप साइड पे करो। मैं आपको इसी तरह इजी तरीके से सिखाता हूँ। एल्गोरिथम देख के आप डर जाओगे, तो मैं आपको इजी तरीके से सिखाऊंगा। सबसे पहले हम देखते हैं ये देखो। सबसे पहले आप देखो ये अप ये ऊपर वाली लेयर को अप लेयर कहते हैं। अप, ये अप लेयर। तो अप किससे स्टार्ट होता है, यू से। तो हम करेंगे यू यू। और अगर हमने बैक करना है तो इसको यू नहीं करेंगे, इसको करेंगे हम यू प्राइम। ये देखना, यू यू प्राइम, यू यू प्राइम। नेक्स्ट पे चलते हैं तो नेक्स्ट भी आ जाता है हमारा यू यू प्राइम। उसके बाद हमारा आता है कि ये लेयर, ये राइट है, ये लेफ़्ट है। तो इस लेयर को हम राइट कहेंगे। आर, राइट किससे स्टार्ट होता है, आर से। तो हम इसको आर कहेंगे, आर आर प्राइम, आर आर प्राइम। ये आर है और ये आर प्राइम है। आर प्राइम मतलब उसका बैक, उसका रिवर्स। तो इसके बाद ये लेफ़्ट लेयर है। लेफ़्ट लेयर पे हम अगर जाएंगे तो लेफ़्ट लेयर किससे स्टार्ट होता है, एल से। लेफ़्ट किससे स्टार्ट होता है, एल से। तो हम सिंपली एल, ये एल मतलब हमने सिर्फ ये देखना है कि इसको हमने क्लॉकवाइज घुमाना है। क्लॉकवाइज मतलब जैसे टाइम घड़ी की सुइयाँ चलती हैं वैसे। तो क्लॉकवाइज हम, ये देखो अब आर कर रहे हैं, आर। तो ये देखना क्लॉकवाइज घूमेगा, आर आर आर। उसके बाद आर प्राइम, एंटी क्लॉकवाइज। आर प्राइम मतलब उसका रिवर्स। तो अगर क्लॉकवाइज इस तरह है तो उसका रिवर्स इस तरह होगा ना। सिंपली ये है। तो एल एल, अब देखना, ये देखो एल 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 एल, ये देखो गाइस एल। और अगर हम एल प्राइम लगाएंगे इसका रिवर्स कर देंगे, एंटी क्लॉकवाइज। एल प्राइम एल प्राइम एल प्राइम एल प्राइम। ये समझ आ गया। अप लेयर, राइट लेयर एंड लेफ्ट लेयर। अब नेक्स्ट पे चलते हैं। आता है डाउन लेयर। डाउन तो आपको पता होगा, नीचे वाली। सिंपली ये डी। अब ये देखना डाउन लेयर, ये देखो क्लॉकवाइज इस तरह है। तो हम डाउन लेयर को जब घुमाएंगे तो इस तरह, ये देखो ये डाउन लेयर, ये देखो ये डाउन लेयर इस तरह घूमेगी। अब ये देखना क्लॉकवाइज इस तरह, इस तरह आ रही है, समझ गई। उसके बाद ये देखो डाउन लेयर, ये क्लॉकवाइज नीचे से घूम रही और इधर से हम इसको इस तरह एग्जीक्यूट करेंगे। नेक्स्ट आता है हमारा डी प्राइम। डाउन लेयर क्योंकि डी से स्टार्ट होता है इसलिए हम इसे डी का नाम देंगे। और डी प्राइम, डाउन लेयर प्राइम, ये डी प्राइम। ये देखो रिवर्स जा रहा है उसके, एंटी क्लॉकवाइज, डी प्राइम। नेक्स्ट पे चलते हैं। ये तो आपको गाइस पता ही होगा, ये दरमियान वाली लेयर को क्या कहते हैं, इसको कहते हैं मिडल लेयर। ये स्टार्ट होती है एम से। तो हम इसको सिंपली कहेंगे एम, ये एम, सॉरी ये एम। ये देखो ये क्लॉकवाइज घूम रही है ना, और ये एंटी क्लॉकवाइज। ये देखो, ये देखो एंटी क्लॉकवाइज। तो ये एम प्राइम हो जाएगी। तो मिडल लेयर सिंपली हो गई। इसके बाद लास्ट टू लेयर्स बची हैं हमारी। अब ये देखो क्यों पड़ा है। ये आपकी फ्रंट वाली लेयर कौन सी है, फ्रंट आपके सामने वाली ये रही, ये इधर वाली। तो ये है आपकी फ्रंट लेयर। और उसके बाद हम उसके बैक पे जाएंगे तो ये आपकी बैक लेयर, बी से बैक, एफ से फ्रंट। और इस, ये तो सिंपली आपको पता चल रहा होगा कि क्लॉकवाइज इस तरह घूमेगी। तो ये देखो एफ, उसका रिवर्स एफ प्राइम, एफ एफ प्राइम, एफ एफ प्राइम। यार ब्राइटनेस थोड़ी ज़्यादा ही हो गई, तो थोड़ा कम करें। हाँ अब ठीक है आई थिंक। एफ एफ प्राइम, एफ एफ प्राइम। अब पीछे जो बैक लेयर है उस पर भी ये देखना, ये देखो बी
बी प्राइम, बी, बी प्राइम, बी, बी प्राइम, बी, बी, बी प्राइम। आप इससे भी बी कर सकते हो, बी प्राइम जो है आप इससे भी कर सकते हो, ये जो आपकी ये फिंगर है, ठीक है। ये आपको समझ आ गई। अब सिंपली हम सीखते हैं। सबसे पहले हमारी थी फिंगर ट्रिक्स, ठीक है, लेयर्स थी, और उसके बाद मैं आपको फिंगर ट्रिक्स सब सिखाता हूँ। फिंगर ट्रिक्स हम सिंपली लगाते हैं, ये देखो, आर, अपनी राइट वाली लेयर है ना, उसको इस तरह पकड़ना है, इस तरह, आर, इसको आर और इसको ऐसे आर प्राइम, आर और इसको ऐसे आर प्राइम, आर और इसको ऐसे आर प्राइम, एल, एल प्राइम, एल, एल प्राइम, यू, यू प्राइम, यू, यू प्राइम। ये जो आपकी ये है 4 फिंगर, इससे आपने करना है यू, लेफ्ट वाली से यू प्राइम, राइट से यू, लेफ्ट वाली से यू प्राइम। और जो आपकी डाउन लेयर है वो आप इन दोनों में से किसी भी फिंगर से कर सकते हैं, या इससे भी कर सकते हैं या फिर इससे भी कर सकते हैं। तो सिंपली आप करें यू, यू प्राइम, यू, यू प्राइम। यार मैं ज़्यादातर इससे करता हूँ, इस वाली फिंगर से, ठीक है। तो रिंग फिंगर से मैं करता हूँ, तो यू, यू प्राइम, सॉरी यू कह रहा हूँ, अप एंड डाउन, डाउन, डी, डी प्राइम, डी, डी प्राइम, डी, डी प्राइम। उसके बाद आ जाती है हमारी बैक लेयर। बैक लेयर सिंपली आप इसको बी, बी प्राइम, बी, बी प्राइम। अब ये देखना, मैं आपको एक एल्गोरिथम एग्जीक्यूट करके दिखाता हूँ, ऊपर चल रहा होगा, आर, यू, आर प्राइम, यू प्राइम, आर, यू, आर प्राइम। यार ये तो सबको पता होगा, आर, यू, आर प्राइम, यू प्राइम, आर, यू, आर प्राइम, यू प्राइम, आर, यू, आर प्राइम, यू प्राइम। यार सिंपल एल्गोरिथम है, बेशक आपको मुश्किल लग रहा हो ये, लेकिन बहुत सिंपल है। ये देखना, ये सिर्फ अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो आप क्यूब्स फिंगर ट्रिक्स के मास्टर बन सकते हो। इसको हम एक मूव्स का नाम कहते हैं, इसको हम सेक्सी मूव भी कहते हैं, जिसका दूसरा नेम है, एक तो है ना आर, यू, आर प्राइम, यू प्राइम, लेकिन इसका दूसरा नाम सेक्सी मूव है। तो सिंपली हम इसको 6 टाइम्स अप्लाई करते हैं अपने क्यूब पे, तो ये सिंपली हमारा क्यूब वापस बन जाता है। अब ये देखना, अपने मैं किसी सेकंड वाले क्यूब पे अप्लाई करता हूँ, इस पे करता हूँ, ये देखना, दोबारा बन गया क्यूब, बिना क्यूब, बिना क्यूब, ठीक है। अभी मैं आपको इस वाले क्यूब पे अपना लगा के दिखाता हूँ, ये देखो, ये देखो गाइस, कितना सिंपल है, क्यूब इन अ क्यूब इन अ क्यूब पैटर्न, ठीक है। तो अभी इसको साइड पे करते हैं, अपने इसी क्यूब पे वापस आते हैं। अब एक और मैं आपको एल्गोरिथम सिखाने वाला हूँ, ये देखना, फिंगर ट्रिक्स आपकी इससे इम्प्रूव होंगी। फिंगर ट्रिक्स की इम्प्रूवमेंट के लिए मैं सिर्फ आपको ये एल्गोरिथम सिखा रहा हूँ, सिंपल, आर, यू, आर प्राइम, यू प्राइम। यार ये तो सबको आता होगा, ये किसको नहीं आता, ये किसको नहीं आता होगा यार, ये सिंपल एल्गोरिथम है। उसके बाद सेकंड एल्गोरिथम मैं आपको सिखाता हूँ, जो फिंगर ट्रिक्स है, सेम मेन फिंगर ट्रिक्स, ये देखना, ये देखो गाइस, सिंपल। तो आज के लिए इतना ही। आई होप आपको ये लेयर स्कीम और फिंगर ट्रिक्स समझ में आई होंगी। अगर आई हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मैं मिलता हूँ आपको इसकी नेक्स्ट वीडियो में, क्यूबिंग सीरीज़ की नेक्स्ट पार्ट में। आई थिंक ये 8 पार्ट था या 9 पार्ट था आई थिंक। तो अब मैं मिलता हूँ आपको इसकी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय गाइस, बाय।